हेलो फ्रेंड, नमस्कार। आज मैं लाई हूँ आपको घरेलू नुस्खा। सर्दी खांसी और मलगम जमा हुआ होता है, उसके लिए एक लौंग ली है और 1 इंची अदरक के टुकड़े और एक तेज़पात का पत्ता। इसको हम अच्छे से तोड़ लेंगे। अदरक को मैंने छोटे छोटे पीसों में कट कर लिया है। हेलो फ्रेंड, अब हम रखते हैं, इस पर गैस जलाते हैं। इस पर रखेंगे भगोना और इसमें डालेंगे 1 गिलास पानी। इसको एक अच्छे से खौला लेंगे। अब डालेंगे हम अदरक, जो हमने छोटे छोटे पीसों में काट लिया था, और ये टूटे हुए तेज़पात के पत्ते और 1 लौंग। इसको अच्छे से गरम करेंगे। ये इतनी देर गरम करेंगे, इसमें 1 कप पानी रह जाए, जब तक इसको गरम करते रहेंगे। ये बहुत ही अच्छा कारगर नुस्खा है। ये पुराने से पुराना मलगम जो छाती में जमा होता है उसको निकालता है। सर्दी खांसी पुराने से पुरानी उसको दूर करता है। बहुत ही कारगर नुस्खा है। इसको लो टू मीडियम गैस पर ही करना है हमें। ये बहुत ही कारगर नुस्खा है। ये हमारे पुराने से पुराना छाती में जमा हुआ मलगम, कफ जो भी होता है उसे 1 हफ्ते में बाहर निकाल देता है। ये 1 दिन की खुराक है। इसी तरह से हम रोज़ाना 1 गिलास पानी में आधा कप रह जाए जब तक जला के 7 दिन तक पिएंगे। ध्यान रहे गैस को लो टू मीडियम ही रखना है। मीडियम गैस का ही इसको उबालना है। देखिए फ्रेंड, हमारे इसमें जो पत्ते थे वो नीचे बैठ गए हैं। हमारा काढ़ा बनके रेडी है। अब निकाल लेंगे इसे 1 कप में। देखिए फ्रेंड, इसको हम छलनी से छान लेंगे। एक गिलास का जलने के बाद इतना आधा बाउल पानी इसमें काढ़ा बचा हुआ है। अब हम करेंगे पानी गरम। अब फिर से गैस जलाएंगे और इसमें रखेंगे 1 गिलास पानी। ये इसको करेंगे हल्का गुनगुना। इस पानी को हल्का गुनगुना करेंगे। देखिए फ्रेंड, इस गुनगुने पानी को डालेंगे हम इस कप में। इसमें डालेंगे हम 4 चम्मच गुनगुने पानी में। बड़ों के लिए 4 चम्मच, बच्चों के लिए 1 चम्मच और 10 से 12 साल के बच्चों के लिए 2 चम्मच। देखिए इसमें ऐड करेंगे 1 चम्मच शहद। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए फ्रेंड, इसको हम चाय की तरह चुस्की ले लेके पियेंगे। ये जो काढ़ा हमारा बच गया है इसको स्टोर करके फ्रिज में रख देंगे। इसको सुबह भी खाली पेट पियेंगे। सुबह खाली पेट गुनगुने पानी के साथ पीना है। तो लीजिए फ्रेंड, हमारा काढ़ा बन के रेडी है। सर्दी खांसी जुकाम मलगम को करें अलविदा, और आगे लाइक कमेंट करें और सब्सक्राइब करें।